बंगोपसागर में लघुचाप संभावना आसंता 26-27 तारीख बेलू पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर तथा यार संलग्न अंचल एक घूर्णिबलय क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। तेबे लघुचाप मौसमी वायु को आगक अग्रसर कराइबा सहायक होइपारे, जहाँकि पाणीपाग संपर्कित खबर में शेष सप्ताह बंगोपसागर एवं अरब सागर में लघुचाप संभावना 21-22 मे बेलू अरब सागर में घूर्णिबलय लघुचाप संभावना थिबा बेले 26-27 मे समय पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर तथा यार संलग्न अंचल एक घूर्णिबलय लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइपारे। एने सविशेष तथ्य आगामी दिन में प्रदान करा जिवो बोली पाणीपाग विज्ञानी उमाशंकर प्रकाश करछन्ते।